ऑल राइट, सो नाउ वी आर गोइंग टू इंसर्ट द नेक्स्ट पार्ट। अब हम अपना नेक्स्ट पार्ट इसमें देखते हैं। तो इसमें अब हम क्या करते हैं, म्यूजिक ऐड करना शुरू करते हैं। लाइक बैकग्राउंड में हम लोग बैकग्राउंड म्यूजिक हो सकता है, कुड बी, और इट कुड बी लाइक कि जब मैं स्पेस बार प्रेस करूं तो आई वांट टू प्ले अ साउंड एट द बैक। तो ऐसा करने के लिए आई हैव फ्यू साउंड्स अवेलेबल। जैसे मेरे पास ये अलग अलग तरह की साउंड्स अवेलेबल है। सो यू कैन सिंपली डाउनलोड दीज काइंड ऑफ साउंड्स फ्रॉम इंटरनेट, इजीली अवेलेबल। आप जाकर सर्च कर सकते हो। तो 2D गेम्स के लिए साउंड्स मिलती हैं, यू कैन सिंपली सर्च लाइक 2D गेम साउंड इफेक्ट्स। तो बहुत सारे अलग अलग वेबसाइट्स है जहां पर आप फ्री में इस तरह की साउंड्स को डाउनलोड कर सकते हो। Audio Jungle. ओके, सो देयर आर लॉट ऑफ वेबसाइट्स यू कैन यूज। किसी भी वेबसाइट पर अलग अलग तरह की साउंड्स आपको मिल जाते हैं। सो हाउ वी आर गोइंग टू इंसर्ट दी साउंड, तो उसके लिए एक वेरिएबल लेते हैं, बुलेट साउंड इज इक्वल्स टू पाईगेम डॉट मिक्सर डॉट साउंड हमारे पास होता है, और उसके अंदर आपने पास करना है अपना साउंड का पाथ। तो दिस इज द साउंड दैट आई वांट टू प्ले। और इसको प्ले करने के लिए हम लोग आ जाते हैं जब हम स्पेस बार प्रेस करेंगे तब। तो बुलेट साउंड डॉट प्ले। सो नाउ इट इज गोइंग टू प्ले द साउंड व्हेनेवर यू आर गोइंग टू प्रेस स्पेस बार। ओके, सो नाउ आई होप इट इज क्लियर कि ये कैसे हम लोगों ने ऐड किया। इसके लिए सबसे पहले आपको यहां जाकर ऐसा लिखकर आना है, दिस इज द फर्स्ट लाइन दैट यू हैव टू ऐड, और फिर उसके बाद इसको प्ले कराना है। तो ऐसे ही एक एनिमी साउंड भी यूज करते हैं, तो दैट विल बी मिक्सर डॉट साउंड, और उसके बाद ये भी हमारे पास अवेलेबल है साउंड्स फोल्डर में। ओके, तो इसको प्ले करना कब है हमें, जब भी एनिमी हाइट यहां पर आ जाती है। तो एनिमी साउंड डॉट प्ले, नहीं तो क्या होगा, वो लगातार प्ले करता रहेगा अगर हम उसको लूप में सिंपल डाल देंगे विदाउट एनी कंडीशन। तो दिस इज हाउ इट इज गोइंग टू प्ले दिस साउंड। ये हो गया आपका कि हाउ यू कैन सिंपली एड दी साउंड इफेक्ट्स इन योर गेम। अब सपोज आप कोई बैकग्राउंड में कॉन्टिन्यूसली एक साउंड प्ले करना चाहते हो, तो यू कैन ऑल्सो एड दैट। उसके लिए क्या होगा, यहाँ पर आप साउंड ऐड करने का कोड लिखेंगे और उसको जाकर एक बार प्ले करा देना है। तो जैसे उसको प्ले करेंगे इट विल स्टार्ट दी साउंड।